हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू चैनल और माय न्यू वीडियो। आज के वीडियो में मैं ये ट्राई करने वाला हूँ। हाँ दोस्तों, आज मैं वही ट्राई करने वाला हूँ। लेट्स गो, ट्राई करते हैं। ये टपका, अरे हाँ, ये अभी मैं बोल रहा था वही है, धरती से टपक गया। धरती से टपक गया पे क्या बोल रहा हूँ, क्या पता कहाँ से देव ने मुझे गिफ्ट भेजे। लेट्स गो, इसको ट्राई करते हैं। ऑल द बेस्ट का डॉम्स का प्रोडक्ट। इधर भी लेट्स गो, ये है, हम देखते हैं क्या क्या मिलता है इससे। लेट्स गो। ये खुल नहीं रहा है दोस्तों, तो कोई खुल नहीं रहा है, वो ये खुल नहीं रहा है, सचमुच नहीं खुल रहा है दोस्तों। बहुत कोशिश करनी पड़ेगी तभी खुलेगा। ओह, खुल गया दोस्तों। ये मिशन पे क्या हो गया। लेट्स गो, खोलते हैं। पहले तो हमको इधर मिला एक शार्पनर, और उससे पेंसिल शार्प करते हैं। पेंसिल है क्या? ओह, पेंसिल है भाई, अच्छी है, डॉम्स की है, बहुत अच्छी है। देखो भी दिखती क्या है। और दोस्तों पेन, अभी मैं पेन वापर सकता हूँ मेरे स्कूल में। और स्केल भी मिल गई दोस्तों, स्केल भी अभी वापरूंगा। अभी देखती क्या है। ओह, मेरा फेवरेट रबर। प्लीज दोस्तों मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना प्लीज।